नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज का मौजू रोज़मर्रा ज़िंदगी के अदाब के मुताल्लिक़ है। इस्लामी अदाब में से एक अहम अदब ये भी है कि जब किसी मुसलमान को छींक आए तो अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करे और सुनने वाले पर हक़ है कि उसकी छींक का जवाब दे। जैसा कि बुखारी शरीफ की हदीस पाक में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला से मरवी है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब किसी को छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और जब मुसलमान उसको सुने तो उस पर हक़ है कि उसे यरहमुकुल्लाह कहे। और जब ये यरहमुकुल्लाह कह ले तो छींकने वाला उसके जवाब में ये कहे, यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। यानी कि छींक एक ऐसा अमल है, जब इंसान छींक लेता है तो पूरा निज़ाम हरकत में आ जाता है, चेहरे की हालत भी बदल जाती है। जब छींक लेने के बाद इंसान अल्हम्दुलिल्लाह कहता है कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तो सुनने वाला उसको जवाब देता है यरहमुकुल्लाह कि अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। फिर छींक लेने वाला उसे दुआ देता है यहदीकुमुल्लाहु कि अल्लाह तुझे हदायत दे, तेरा हाल दुरुस्त फरमाए। सुभान अल्लाह, कितना प्यारा मामला है, कितना प्यारा दीन है कि मुसलमान एक दूसरे को दुआ देते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर व सवाब का मामला फरमाते हैं। और छींकने वाले को चाहिए कि ज़ोर से हमद कहे ताकि सुनने वाला उसे जवाब दे सके। तबरानी ने अब्दुल्लाह बिन मसूद से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, जब किसी को छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहे। और तबरानी की हदीस पाक में है, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से रवायत करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया, जब किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो फ़रिश्ते कहते हैं रब्बिल आलमीन। अगर वो रब्बिल आलमीन कहते हैं तो फ़रिश्ते कहते हैं यरहमुकुल्लाह। यानी कि अगर कोई इंसान अकेला भी है, अगर वो उसको छींक आई तो उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो फ़रिश्ते उसका जवाब देते हैं कि अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। और ये था जब छींक लेने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह के, इसके बारे में हदीस मुबारक, अगर इंसान छींक लेने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता, अल्लाह की हम्द व सना बयान नहीं करता, तो उसके बारे में क्या हुक्म है। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला से मरवी है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जब कोई छींके और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसे जवाब दो, और अगर अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो उसे जवाब मत दो। यानी कि छींक का जवाब देना वाजिब है। जब छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहे और उसका जवाब भी देना फ़ौरन वाजिब है। जिस तरह मुसलमान एक दूसरे को सलाम करते हैं, उसका जवाब देते हैं, इसी तरह छींक का जवाब भी देना, फ़ौरन देना और जवाब देना वाजिब है। और हमारे यहाँ ये रवाज नहीं, हमारे यहाँ ये इस तरह मुसलमान एक दूसरे को छींक का जवाब नहीं देते और छींकने वाला भी हम्द व सना नहीं करता। तो जिस तरह सलाम का जवाब देते हैं, इसी तरह छींक लेने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह के सुनने वाला उसका जवाब दे। अगर किसी को बार बार छींक आए तो उसके बारे में क्या हुक्म है। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक में है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स को छींक आई तो नबी अलैहिस्सलाम ने इसके जवाब में यरहमुकुल्लाह फरमाया। फिर से दोबारा छींक आई तो आपने से फरमाया कि इसे ज़ुकाम हो गया है। और तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत में है कि जब उसे तीसरी मरतबा छींक आई थी तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ऐसा फरमाया। यानी कि बार बार छींक आए तो जवाब की हाजत नहीं। छींक का जवाब एक मरतबा वाजिब है देना। दोबारा छींक आई और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो दोबारा जवाब देना वाजिब नहीं बल्कि मुस्तहब है, यानी कि सवाब है। तिरमिज़ी और अबू दाऊद ने अबू हुरैरा से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब छींक आती तो मुंह को हाथ या कपड़े से छुपा लेते और आवाज़ को पुस्त करते। सुभान अल्लाह, हमें भी चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम के अमल पर, उनके जिस तरह उनकी सुन्नत पर अमल करें, उनके अमल की तरह खुद अमल करने की कोशिश करें, उनकी सुन्नत मुबारक पर अमल करें। छींक के वक़्त सर को झुका ले और मुंह को छुपा ले और आवाज़ को पुस्त कर लें कि आवाज़ को बुलंद करना हमाकत है। और छींकते वक़्त मुंह या नाक से बलगम या लाभ या रतूबत वगैरह निकल आती है बाज़ औक़ात, तो दूसरों के लिए नागवारी का बायस बनता है। इसलिए बेहतर है कि मुंह को छुपा ले ताकि जरासीम से भी दूसरा इंसान महफूज रहे। और आवाज़ को बुलंद करना हमाकत है। और नबी अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया, जब किसी को डकार या छींक आए तो आवाज़ को बुलंद ना करे, क्योंकि शैतान को ये बात पसंद है
कि उनमें आवाज़ बुलंद की जाए। आपने इरशाद फरमाया कि जमाई को रोकें और डकार और छींक की आवाज़ को बुलंद ना करें, और इसलिए कि शैतान इससे खुश होता है। हदीस पाक में इरशाद फरमाया गया है कि अगर छींक के वक्त, अगर मतलब जब कोई इंसान बात करता है या दुआ मांगता है तो उस वक्त छींक आ जाए तो उसके बारे में क्या हुक्म है। हदीस पाक में है, बात के वक्त छींक का आ जाना अदल शाहद है। तो बरानी की रिवायत में है कि आपने इरशाद फरमाया कि सच्ची बात वो है कि उस वक़्त छींक आ जाए जब कोई बात की जाए तो ये हक है, और दुआ के वक़्त भी छींक का आ जाना अदल शाहिद यानी कि सच्चा गवाह है। लेकिन हाँ, हमारे यहाँ ये रिवाज है कि लोग छींक को बदफाली करार देते हैं, कि बहुत से लोग छींक को बदफाली समझते हैं। मसलन किसी काम के लिए जा रहा था और किसी को छींक आ गई तो वो कहता है कि अब वो काम पूरा नहीं होगा, और ये जहालत है और बदफाली इस्लाम में कहीं नहीं। जिस चीज़ को इस्लाम हदीस मुबारका अदल शाहद फरमाए तो वो उसके बारे में बदफाली ख्याल करना सख्त गलती है। और छींकने वाले से पहले ही सुन, बल्कि हुक्म तो यह है कि छींकने वाले से पहले ही सुनने वाले ने अगर अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो हदीस मुबारका में आया है कि ये शख्स दांतों और कानों के दर्द और तखमा के दर्द से महफूज रहेगा, और एक हदीस मुबारका में आया है कि कमर के दर्द से महफूज रहेगा। सुभान अल्लाह। तो हमें चाहिए कि हम सब इन इस्लामी आदाब को अपना लें कि जब हम खुद अमल करेंगे तो हमारी औलाद भी ऐसा ही अमल करेंगे। जब हम इन आदात को अपना लेंगे, जब हमें छींक आए तो उसका जवाब देंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे। फिर बच्चे से कहें कि अब उसका जवाब दें। जब बच्चे को छींक आए तो आप उसको जवाब दें, और बच्चे से भी कहें। इस तरह घर में ये प्रैक्टिस रोज़ाना करें, बच्चों को की तरबियत इस लिहाज से करें, इस्लामी आदात अपनाएं तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर चाहे तो इंशाअल्लाह इन छोटी छोटी बातों से ही इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ वजल हमारे नामा माल में नेकियां दर्ज फरमाते जाएंगे। छोटी छोटी नेकियों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे गुनाह मिटा देंगे। कि बड़ी नेकियों से बाज़ औक़ात इंसान को वो नेकियां, बड़े बड़े काम करने से वो नेकियां नहीं मिलती जो छोटे छोटे काम करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेकियां अता फरमा देते हैं। और अगर कोई किसी को देखे तो उसकी सलाह भी करे। मकसद उसकी सलाह है, सुनने वाला कहता है कि मुझे तनकीद कर रहा है तो इसको बुरा महसूस, तनकीद ना समझे, आर ना समझे, बल्कि ये देखे कि मुसलमान उसके लिए भलाई चाहता है, उसको दुआ देना चाहता है। और इसके अलावा भी इसके साइंसी लिहाज से भी बेशुमार फ़ायदे हैं कि छींक का जो अमल है इंसान के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर इंसान को छींक ना आए तो कई बीमारियां लगती हैं। छींक लेने से इंसान का जिस्म हल्का फुल्का हो जाता है, मसमात जिस्म खुलते हैं, और बहुत ज़्यादा ना खाने की ये अलामत है और शिफा का ज़रिया है। छींक में इंसान के बेशुमार फ़ायदे हैं, और कि इंसानी सेहत की ये अलामत है कि इससे इंसान में चुस्ती आ जाती है, दिमाग, कान और नाक के रास्ते साफ़ हो जाते हैं, सर का बोझ हल्का हो जाता है। छींक को रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि छींक बड़ी नेमत है। अगर हम छींक को रोकेंगे तो इससे कई नुकसानात होते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हर काम में हिकमत होती है। इसलिए चाहिए कि जब भी छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे कि अल्लाह तेरा शुक्र है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को नबी अलैहिस्सलाम के हर सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ज़िंदगी के हर मामले में सुन्नत मुतहरा पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकल्लाह।